दोस्तों, आपने कभी रात के अंधेरे में ये चमकता हुआ कीड़ा तो जरूर देखा होगा। ये है फायरफ्लाई यानी जुगनू। ये नेचर की सबसे रेयर और मैजिकल क्रिएशन में से एक है। पर कभी सोचा है ये लाइट जलती कैसे है? देखो, जुगनू के निचले पेट में कुछ खास लाइट प्रोड्यूसिंग केमिकल्स होते हैं, लेकिन ये केमिकल्स तब तक नहीं चमकते जब तक इन्हें सही मात्रा में ऑक्सीजन ना मिले। और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है, जुगनू खुद अपने शरीर के अंदर ऑक्सीजन लेवल को कंट्रोल करता है। जब वह ऑक्सीजन लेवल बढ़ता है तो वही ऑक्सीजन इस केमिकल से रिएक्ट करती है और तब पैदा होती है वो हिप्नोटिक लाइट, जो रात के अंधेरे में एक चलती फिरती मैजिकल कैंडल जैसी लगती है। जानकारी पसंद आई तो सब्सक्राइब करो।